अध्यात्म पर आधारित जीवन के प्रति व्यक्तिगत दृष्टिकोण में परिवर्तन द्वारा पूरी मानवता के नवनिर्माण में संलग्न यह संस्थान आज विश्व पटल पर अपनी प्रभावी भूमिका निभा रहा है इसलिए शांतिवन परिसर में आयोजित इस कार्यक्रम में आकर मुझे अत्यंत प्रसन्नता हो रही है। हजारों की संख्या में यहां उपस्थित राजयोगिनी महिलाओं का यह समूह पूरे विश्व के लिए महिला नेतृत्व की एक मिसाल है दादी का पूरा जीवन ईश्वरीय सत्ता के निमित्त के रूप में मानवता की सेवा के प्रति समर्पित रहा है यह उल्लेखनीय है कि स्वच्छ भारत के राष्ट्रीय अभियान में दादी जानकी स्वच्छता एंबेसडर रही है और उन्होंने बात भी की है सफाई की बात की है मुझे बताया गया है कि सुदीर्घ आयु की अन्य राजयोगिनी बहने भी आप सभी का यहां मार्गदर्शन कर रही हैं यह राजयोग की एक प्रभावी पद्धति का प्रमाण भी है और आपकी संस्था का सौभाग्य भी तो उस पर एक कार्यक्रम आता है अवेकनिंग विद ब्रह्म कुमारी और उसमें एक हमारी बहन है बीके सिवानी। शिवानी शिवानी को इसी वर्ष राष्ट्रपति भवन में नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित करने का मुझे अवसर मिला था मैंने देखा है कि इंसान के सामान्य व्यवहार के दौरान जो मनोभाव उपजता है या पैदा होता है उस मनोभाव का बड़ी बारीकी से विश्लेषण करने की योग्यता इस बेटी में है क्लाइमेट चेंज की चुनौती का सामना करने पर्यावरण के हित में काम करने तथा महिलाओं के सशक्तिकरण के कार्यक्रमों के जरिए आप विश्व स्तर पर अपना योगदान दे रहे हैं जल संरक्षण जैसे राष्ट्रीय लक्ष्यों को प्राप्त करने में देश भर में फैले आप सबके नेटवर्क से अमूल्य योगदान मिल रहा है आप सबकी सहभोज की, सह की व्यवस्था जिसको जिसकी सराहना सब लोग करते हैं सहभोज की व्यवस्था विशेष रूप से सराहनीय है क्योंकि इसके द्वारा समानता और समरसता को बहुत बल मिलता है नारी शक्ति के सार्थक उपयोग के अतुलनीय उदाहरण के रूप में आपके संस्थान ने पूरे विश्व में भारत का गौरव बढ़ाया मुझे विश्वास है कि अध्यात्म द्वारा मानव कल्याण का आप सबका प्रयास निरंतर जारी रहेगा मेरी शुभकामना है कि आप सबके प्रयासों के बल पर संपूर्ण मानव समाज आध्यात्मिक ज्ञान और सामाजिक समरसता से समृद्ध होगा धन्यवाद जय